नवापूर तालुक्यातील सर्वप्रथम मराठी युट्यूब न्यूज चॅनल नवापूर लाईव्ह व विश्वासाचे दगडफेकीनंतर दलाकडून गुन्हा दाखल जमावाच्या हल्ल्यात एकवीस पोलीस कर्मचारी जखमी पोलीस गाड्या रुग्णवाहिका आणि अग्निशमन दल तसेच मोटरसायकलीचे मोठ्या मोटर प्रमाणात नुकसान पंचावन्न आरोपींना अटक तर पासष्ट आरोपींची ओळख पटली संशयितांच्या विरोधात हत्येचा प्रयत्न शासकीय कामात अडथळा आणि शासकीय मालमत्तेचे नुकसान यासह गंभीर गुन्हे दाखल पोलिसांकडून आरोपींचा शोधासाठी पथके स्थापन कोणत्याही प्रकारच्या अफवांवर विश्वास न ठेवण्याचे आवाहन कल शाम को जो नंदुरबार शहर पुलिस स्टेशन अंतर्गत एक घटना हुई जिसमें दो समाजों के बीच में रगड़पिक हुई उस उसके हवाले से नंदुरबार सिटी पुलिस स्टेशन में क्राइम नंबर फाइव सेवन नाइन दो हज़ार चौबीस और अंडर सेक्शंस अटेम्प टू मर्डर असोल्ट ऑन पब्लिक सर्वेंट राइटिंग और प्रिवेंशन ऑफ डिस्ट्रक्शन टू तो पब्लिक प्रॉपर्टी एक्ट इस प्रकार से अलग अलग कायदों के अंतर्गत इसमें क्राइम रजिस्टर हुआ है इस क्राइम में आज तक अभी तक फिफ्टी फाइव को हमने ताबे में लिया है हिरासत में लिया है और उनको अरेस्ट किया है और 54 फोर आरोपी जिनके नाम ऑलरेडी निष्पन्न हैं वो अभी फरार हैं और उनके लिए हमारी अलग अलग टीम्स उनको डिटेन करने में लगी हुई है इसके अलावा पुलिस विभाग को और सी और ड्रोन फुटेज और इतर माध्यम से बहुत सारे वीडियोस सामने आए हैं जिसमें अलग अलग आरोपियों की आइडेंटिटी निष्पन्न करके उनको भी इसमें आरोपी बनाया जाएगा इसमें जो भी रिस्पॉन्सिबल हैं उन सबको इस क्राइम के अंदर आरोपी बना के उनके ऊपर सख्त कार्रवाई की जाएगी इस घटना में ट्वेंटी वन पुलिस अमलदार और होम गार्ड जख्मी हुए हैं कोई गंभीर अभी तक आ, जख्मी नहीं है और आ, उसके अलावा दो नगर पालिका के जो एम्प्लॉयज़ थे वो जख्मी हैं आ, अभी तक 55 लोगों को अरेस्ट कर लिया गया है उनको अभी माननीय न्यायालय के सामने आ, रिमांड के लिए हाजिर किया जाएगा और बाकी एबिंग और सीसीटीवी एनालिसिस एबॉन्डिंग आरोपी शोधने के लिए उनको ढूंढने के लिए और सीसीटीवी एनालिसिस के लिए हमने अलग अलग आ, टीम्स बनाई हुई हैं मेरी सारे नागरिकों से आ, रिक्वेस्ट है आ, कल की घटना के बाद शहर में अलग अलग प्रकार से कोई अगर अफवाह फैलाता है या किसी प्रकार से वीडियोस क्लिप्स वायरल करके गलत मिस इन्फॉर्मेशन फैलाने की कोशिश करते हैं तो उनको कृपया करके उन सब चीज़ों से इन, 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 इन्फ्लुएंस ना हो ऐसा कोई भी वीडियो आता है और आपको लगता है कि उसमें हमारी क्लैरिफिकेशन की या हमें रिपोर्ट करने की ज़रूरत है तो तुरंत उसको हमको रिपोर्ट कीजिएगा शहर में शांति बनाए रखिए और पुलिस विभाग को सहकारी कीजिए माझं आपल्या माध्यमातून नागरिकांना आव्हान आहे की कृपया अफवार विश्वास ठेवू नका कोणतेही घटनेची माहिती मिळाली सोशल मीडियाच्याद्वारे आपल्याकडे काही आलं व्हायरल तर त्याची कृपया संबंधित पोलीस स्टेशनला संपर्क साधून त्याची शहानिशा करा आणि मगच याबद्दल कॉमेंट करा विनाकारण जुन्या व्हिडिओज किंवा जुन्या गोष्टीवर आपण काहीतरी प्रतिक्रिया करतो आणि या सोशल मीडियाच्या अनुषंगाने चांगल्या गोष्टी फॉरवर्ड न करता आपण चुकीच्या किंवा अफवा पसरणाऱ्या गोष्टी फॉरवर्ड करून विनाकारण वातावरण चिघडू नका आमचं सायबर सेल सक्षम आहे अशा प्रकारे कोणी व्हायरल केलं फॉरवर्ड केलं तर त्याच्यावर विनाकारण कायदेशीर कारवाई केली जाईल त्यामुळे आपण सतर्क राहा अशी माझी विनंती आहे दुसरी कायद्याचा आदर करूया कारण शेवटी कायद्याचा आपण आदर करूया कारण शेवटी हे शहर आणि हा जिल्हा हा परिसर हा राज्य आपला आहे आपल्या सर्वांचा आहे एखादी दुर्घटना घडली एखादा दंगलसम परिस्थिती झाली तर विनाकारण सर्वांनाच त्रास होतो गोरगरिबांना आणि सर्वांनाच त्रास होतो तर त्यामुळे आपण आपलं कर्तव्य व्यवस्थित करूया असं माझं आपल्यामार्फत आव्हान आहे लोकांना